अमेरिका में बना एक ऐसा विचित्र डैम जिसके ऊपर जाकर अगर आप एक बोतल से पानी को नीचे गिराते हैं तो वह पानी नीचे के बजाय ऊपर जाती है। जी हाँ दोस्तों, हमको सिखा दिया है। इस डैम का नाम हूवर डैम है। इसके ऊपर से आप जब पानी नीचे की ओर गिराते हैं तो यह पानी रिवर्स हो जाता है। मानो कि यहाँ पर ग्रेविटी काम ही नहीं करती है। इसके पीछे का कारण हवा का अप ड्रॉप है, क्योंकि डैम के ऊपर पानी थोड़ा ठंडी होती है जिसके कारण हवा भी ठंडा होता है और नीचे की हवा काफी गर्म होती है। इस टेम्परेचर डिफरेंस के कारण गर्म हवा का बहाव काफी तेजी से ऊपर आता है, जिससे जब हम पानी ऊपर से नीचे डालते हैं तो रिवर्स डायरेक्शन में फ्लो करती है। जी हाँ दोस्तों।